गाइस, जैसे कि आप देख रहे हो उधर एक पंछी खड़ा है। गाइस मैं बहुत देर से उधर उसको मतलब देख रहा है, मतलब उधर ही खड़ा है, कुछ देख रहा है गाइस, इधर देख रहा है, लेकिन मेरे को तो पता नहीं चल रहा है क्या देख रहा है। ये मैं खुद शूट किया हूँ। गाइस आप एक काम करो, कमेंट में बताओ, देखते हैं कितने बंदे बता सकते हैं। बताओ वो क्या ढूंढ रहा है, या क्या कर रहा है, मेरे को तो नहीं पता चल रहा है भाई क्या कर रहा है वो। ठीक है, तो आप कमेंट में बताओ और चैनल के सब्सक्राइब कर देना गाइस प्लीज़, एंड वीडियो को लाइक भी कर लो और शेयर भी कर लो। ठीक है, सब्सक्राइब ज़रूर करना, और हाँ, कमेंट करना ज़रूर वो क्या कर रहा है, अगर आपको पता है तो।